हाय गाइस, आपका वेलकम करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल गुरजीत सिंह में। दोस्तों अभी मैं सो रहा था, दोपहर के 1:30 बजे हैं। अभी ऑफिस से फ़ोन आया है तो चल के देखते हैं क्या काम है। और दोस्तों जून का महीना है, गर्मी बहुत है, धूप में आंखें भी नहीं खुल पा रही। अभी वो देखिए पीछे मेरी गाड़ी खड़ी है, दिख रही होगी आपको। अभी इसको स्टार्ट करते हैं और चलते हैं। दोस्तों अभी जो काम मिला है, 2 कंटेनर लाने हैं 20-20 फुट के। और सबसे अच्छी बात यह है कि आज आपको बहुत ही अच्छा व्यू देखने को मिलेगा, क्योंकि वो जो जगह है जहाँ से लाना है कंटेनर, वो बिल्कुल शहर के बीच में है। यार्ड में खड़े हैं और इधर से कंटेनर लोड होना है, इंतज़ार कर रहे हैं शकीन का।